इससे पहले हमने आपको ट्रैक्टर के हेवी ड्राइवर और ट्रैक्टर के जुगाड़ के बारे में एक वीडियो पहले ही दिया था। उसके कमेंट बॉक्स में आप लोगों ने पार्ट 2 की काफी जमकर मांग की, तो उन दोनों के पार्ट 2 पर काम शुरू हो गया है। अगले हफ्ते तक दोनों के पार्ट 2 आ जाएंगे। तो आज हमने एक नई सीरीज शुरू की है जिसका नाम है हेवी ड्राइवर विद हेवी स्टंट फेल। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसमें भी पार्ट 2 लिखना ना भूलें। तो वीडियो शुरू करने से पहले ट्रैक्टर से जुड़ी ऐसी ही दिलचस्प वीडियो के लिए और नई जानकारी के लिए हमारे MJ भंडारी परिवार का हिस्सा जरूर बने। चैनल सब्सक्राइब करके बाजू वाली बेल आइकन भी प्रेस करना ना भूलें और हाथों हाथ लाइक भी कर दीजिएगा। तो आपका ज्यादा टाइम ना लेते हुए शुरू करते हैं पहले हेवी ड्राइवर विथ हेवी स्टंट से। यहाँ पर भाई ने डायरेक्ट टॉप गियर लगा दिया हो ऐसा लगता है। वो तो पलटे पर साथ में जो बैठा है उसे भी ले डूबे। उम्मीद करते हैं कि दोनों ठीक हो। यहाँ पर इन दोनों ट्रैक्टर ड्राइवर को पता नहीं क्या सूझा कि दोनों अगले बम पर टिका के अपनी अपनी ताकत दिखाने लगे, पर थोड़ी ही देर में बेचारे मेसी वाले को यह भारी पड़ गया। आप खुद देख लीजिए। आपने ट्रैक्टर को ट्रॉली उठाते हुए बहुत बार देखा होगा, लेकिन अब देखिए ट्रॉली ने ट्रैक्टर को उठा रखा है। ट्रॉली तो हैवी है ही, लेकिन उसमें काफी भार होगा, इतना कि उसने ट्रैक्टर को हल्का कर दिया। कई लोग दूसरों को दिखाने के चक्कर में अपना नुकसान कर बैठते हैं, ऐसे स्टंट कर बैठते हैं जिसका नतीजा फिर भारी भुगतना पड़ता है। कई लोग तो अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। अब आगे जो मैं वीडियो आपको दिखाने वाला हूँ उसमें ड्राइवर ठीक होगा कि क्या वो भी कहना मुश्किल है, आप ही देख लीजिए। आप इनके जैसी गलती कभी मत करना। अगर आपको ट्रैक्टर घुमाने का मन करे तो खेत में या खुली जगह पर जाके और लो गियर में एक ब्रेक पर ट्रैक्टर घुमाए ताकि हादसा ना हो। अब पेडलिंग के टाइम पर कई बार ट्रैक्टर आगे से उठते हैं तो कई बार वो पूरे पलट जाते हैं। यहाँ पर बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। फोटो देखकर तो उम्मीद कर सकते हैं कि ड्राइवर ठीक होगा। आप में से कौन कौन पेडलिंग में ट्रैक्टर चलाता है हमें कॉमेंट करके जरूर बताना। अब यहाँ पर सोनालिका के ड्राइवर ने घर में से दीवार तोड़कर ट्रैक्टर निकाल लिया। ये होते हैं हेवी ड्राइवर। अब हमें पता नहीं कि वहाँ पर रिवर्स नहीं लग रहा था या रिवर्स गियर में नहीं लग रहा था, जो भी हो, लेकिन दीवार का तो सत्यानाश हो गया। इसमें ड्राइवर तो ठीक ही होगा। उम्मीद करते हैं कि उसके थोपड़े पर ईंटें ना गिरी हो। चलो ये तो मजाक कर रहा था, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद जो ट्रैक्टर नहीं चलाते हैं उनको इतना तो समझ आ गया होगा कि ट्रैक्टर चलाना कोई आसान बात नहीं है। कई बार तो ऐसी जगह पर ट्रैक्टर फंसते हैं कि लोग सोच में पड़ जाते हैं कि इसको निकाले कैसे। वहां से ट्रैक्टर ड्राइवर ट्रैक्टर निकाल लेते हैं। अगर आपको इस वीडियो का पार्ट 2 चाहिए तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में पार्ट 2 जरूर लिखें। और अभी तक आप हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम आगे ट्रैक्टर से जुड़ी नई जानकारी और ऐसे ही वीडियो लाते रहेंगे। अगर आप हमसे कुछ जानना चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ग्रुप में कैसे ज्वाइन होना है उसका वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।